अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम मोहम्मद शाहनवाज़ कासमी आपकी खिदमत में अल हबीब दवाखाना यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम है, इस्तकबाल है। लीजिए, आज आपकी खिदमत में दौर हाजिर की शदीद तरीन खांसी का ज़बरदस्त इलाज लेकर आया हूँ। यानी खांसते खांसते आपका चेहरा सुर्ख हो जाता है, नींद नहीं आती, ऑक्सीजन की कमी पड़ जाती है। इस खांसी के दौर में आपके लिए ज़बरदस्त नुस्खा पेश कर रहा हूँ। यानी जो हज़रात दौरे हाजिर की शदीद तरीन खांसी और तिब्ब यूनानी का कामयाब इलाज जो भी शख्स इस्तेमाल करेगा बहुत फ़ायदा होगा और दुआओं में याद रखेगा इंशाअल्लाह। नुस्खा लिखिए, गुले बनफ्शा 1 तोला जो आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, और खुब्बाजी 1 तोला, ख़त्मी 1 तोला, तुख्मे कसूस 1 तोला, काले बांसे के पत्ते 1 तोला, खुश्क गुले नीलोफर ये भी 1 तोला, गुले गुलाब 1 तोला, उन्नाब 10 दाना, मुलहेटी 1 तोला, कुटकी 1 तोला जो आपको अच्छी वाली नज़र आ रही है स्क्रीन के ऊपर, और इसी तरह से लिसोड़ा जिसको सपिस्ता भी बोलते हैं 1 तोला, धागा मिश्री ये भी 1 तोला। अब इसको बनाना कैसे है, ये सारी अद्वियात रात में 1 किलो पानी के अंदर भिगो दें। डालकर पानी के अंदर किसी बर्तन में भिगो दें, पूरी रात भिगोएं, और सुबह में इसको चूल्हे के ऊपर रख दें। जब पकते पकते आधा रह जाए तो इसके अंदर सत पुदीना डालकर 1 तोला सत पुदीना जो स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये डालकर 1 कंच की बोतल में भरकर रख लें छान कर। और जब भी किसी को घर में खांसी हो या सांस लेने में दिक्कत आ रही हो तो 2 चम्मच गर्म पानी में, आधे गिलास पानी में डालकर सुबह और शाम पिला दे। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह बहुत जल्द बल्कि तुरंत उसको खांसी से आराम मिल जाएगा। इसको 1 बोतल में डालकर महफूज रख लें, कंच की बोतल में। उसके बाद इसको इस्तेमाल करेंगे जब वक्त ज़रूरत पड़ने पर, यानी जब भी ज़रूरत पड़े इसको 2 चम्मच आधा गिलास गर्म पानी में डालकर पी ले। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह पहले ही दिन से आपको आराम लगना शुरू हो जाएगा। अगर आप हमारी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।